तो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि किस तरह से साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हो, जो नो कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हो, जो कि वीडियो में यूज किया जाता है। फनी वीडियो हो गया, फैक्ट वीडियो हो गया, मोटिवेशनल और कॉमेडी वीडियो में जो यूज किया जाता है, यानी कि साउंड इफेक्ट, उसको किस तरह से डाउनलोड कर सकते हो आप इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो गाइज वीडियो को एंड तक देखिएगा और विदाउट स्किप किए देखिएगा, ताकि आपको यानी कि डाउनलोड करने में कोई प्रॉब्लम ना हो। तो गाइज वीडियो स्टार्ट करते हैं। और हाँ गाइज, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और देन बेल आइकन जरूर कर दीजिएगा, ताकि नए वीडियो का अपडेट सबसे पहले मिले आपको। तो गाइज आज की इस वीडियो में मैं दो तरीके से बताने वाला हूँ कि वीडियो यानी कि साउंड। तो गाइज आप एक ऐप से भी यानी कि साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हो, यानी कि अपनी गैलरी में सेव कर सकते हो साउंड को। तो इसमें बहुत सारे यानी कि फैक्ट वीडियो के लिए, फनी वीडियो के लिए, मोटिवेशनल वीडियो के लिए सभी प्रकार के यानी कि इसमें साउंड इफेक्ट मिल जाता है आपको इस पर क्लिक करके आप सुन भी सकते हो। और इसमें एक ऑप्शन दिया होता है, इसका 3 लाइन आपको दिख रहा है, इस पर क्लिक करके आप यहाँ से सेव भी अपने गैलरी में कर सकते हो और शेयर भी कर सकते हो। और चलते हैं अपने फ़ोन के स्क्रीन पर। आप तो गाइज हम आ चुके हैं अपने फ़ोन के स्क्रीन पे। यहाँ से मैं आपको बताने वाला हूँ कि यानी कि साउंड इफेक्ट, यानी कि जो ये VN ऐप आपको दिख रहा है, इसमें साउंड इफेक्ट को किस तरह से, यानी फनी साउंड इफेक्ट, मोटिवेशनल, सभी प्रकार के साउंड इफेक्ट को किस तरह से इसमें ऐड कर सकते हो। तो फिलहाल अपने प्ले स्टोर से एक यानी कि यहाँ से VN ऐप को ओपन करने के बाद यहाँ से कोई भी वीडियो या फोटो ऐड कर लेना है। मैं आपको ट्रायल करने के लिए यानी कि दिखाने के लिए केवल बता रहा हूँ। और इसमें एक यानी कि वीडियो ऐड करता हूँ। फिलहाल यहाँ से वीडियो ऐड कर लेते हैं और आपको मैं दिखा दूं कि यानी कि मैंने एक वीडियो ऐड कर लिया। और ऐड करने के बाद यहाँ से आपको यानी कि इस तरह के यानी कि इंटरफेस होता है। वीडियो ऐड प्रोजेक्ट एक ऐड कर लीजिएगा, या फोटो या कोई भी यानी वीडियो ऐड करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस होता है। आपको यहाँ से बहुत सारे टूल्स मिल जाते हैं एडिटिंग करने के लिए। यहाँ से क्रॉप भी कर सकते हो, जूम भी कर सकते हो, यहाँ से फिल्टर्स मिल जाते हैं आपको, और इधर से कट भी कर सकते हो। तो आप उनको इधर ध्यान नहीं देने का, आपको म्यूजिक यानी कि साउंड इफेक्ट ऐड करने के लिए। तो यहाँ से म्यूजिक वाले पे क्लिक करने के बाद यहाँ से इफेक्ट वाले जो ऑप्शन आता है उस पर क्लिक कर लेना है। देन यहाँ से इस तरह का यानी कि आपको इंटरफेस होगा। यहाँ से आप अपने इफेक्ट, खुद की इफेक्ट इसमें ऐड कर सकते हो और फाइल में से भी ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो आपको सिंपल से कार्टून वाला इधर आपको ऑप्शन बहुत सारा मिल जाता है। देखिए कार्टून लिखा हुआ है, इसमें आप प्ले करके देख लीजिएगा। जो आपको यूज करने लायक हो उसको यूज कर लीजिएगा, यानी कि वीडियो में क्लिप बाई क्लिप यूज कीजिएगा और बेहतर रहेगा। और इधर से आप उनका यानी कि मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। और इसमें स्वाइप अप, यानी कि जो आपको इमेज आता है पीछे से, तो एक देखो इस टाइप का यानी कि जो साउंड आपको सुनाई दे रहा है, इसको यूज कीजिएगा तो काफ़ी क्रिएटिव लगेगा अपने वीडियो में। तो आओ इधर से बहुत सारा यानी कि आपको मिल जाता है। 500 प्लस है इसमें इफेक्ट, यानी साउंड इफेक्ट 500 प्लस हो जाएगा, ज़्यादा ही होगा। और इधर से फनी मिल जाएगा आपको। इधर से बहुत अच्छे इसमें यानी साउंड इफेक्ट जो आपको ट्रेंडिंग चलता है वो वाला इफेक्ट इसमें ऐड है। तो इसमें डाउनलोड करने की टेंशन नहीं है। इसमें आप खुद से यानी कि अपने से इसमें देख सकते हो अपने हिसाब से। आपको यहाँ से यानी कि मशीन दिखता है, इसमें गन का देखिए, गन फायरिंग वाला है, कीबोर्ड यानी जो आप टाइप करते हो उसका यानी कि इसमें साउंड ऐड कर सकते हो। इसमें गन का होगा, एक ऊपर है, मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ थोड़ी देर में। आप नीचे भी देख लीजिए, देखिए अब गन का देखिए। तो इधर से बहुत सारे आपको मिल जाते हैं। ऊपर उधर बहुत सारे अभी इफेक्ट बाकी है, आपको मैं दिखाता हूँ। यानी रिंग हो गया, वैक्स यानी कि गाड़ी वाला हो गया, बादल का हो गया, यानी 500 प्लस है गाइज। इसमें सारे इफेक्ट दिए हुए हैं जो फेमस है, यानी कि जो अधिकतर यूट्यूबर या फैक्ट चैनल वाले ने यूज किया है। इसी तरह से आप यानी कि अपने हिसाब से जहाँ जिस इफेक्ट का ज़रूरत पड़े आप यहाँ से इजीली यानी ऐड कर सकते हो। यहाँ से चूज का ऑप्शन मिलता है आपको, इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप खुद यानी कि अपने पेज पर आ जाओगे। देखिए यहाँ से आपको यहाँ बादल जो बारिश वाला मिल जाएगा, बारिश, सब सारे साउंड इफेक्ट दिया हुआ है ऑलरेडी। आपको कुछ नहीं करना, यानी कि डाउनलोड करने के चक्कर में नहीं पड़ना है। आप यहाँ से VN ऐप से एडिटिंग कीजिए, और नहीं तो बेहतर है ये ऐप एडिटिंग के लिए। तो गाइस वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ। लव यू, बाय बाय।